धूल ने मेरे गले में सूजन पैदा कर दी है, जिससे सांस लेना मुश्किल हो गया है। डाबर हनीटस आयुर्वेद की शक्ति से खांसी से तुरंत राहत देता है। इसके चमकते हर्बल कण आपके गले को आराम देते हैं। नया गोल्डन सिरप गले को तुरंत आराम पहुंचाता है। ये इन्फेक्शन पर एक सुरक्षा कवच बनाता है और सूजन को कम करता है। तुलसी और शहद जैसे आयुर्वेदिक तत्व इस गाढ़े बलगम को तोड़ने में मदद करते हैं, जिससे श्वसन मार्ग साफ होता है, फेफड़ों को आराम मिलता है। सांसें अब साफ हैं, कोई रुकावट नहीं। एक शांत नीली चमक बेचैनी को दूर करती है। प्राकृतिक शक्ति से अब सांस लेना हुआ आसान।